Honestly, why save the world when you can rule it? Thank you.
एक तो पंजाबी ऊपर से सुपर हीरो. सो हाउ डिड द आइडिया ऑफ मेकिंग अ सिख सुपर हीरो फिल्म कम इन योर माइंड? हम सब जानते हैं कि जो सिख कम्युनिटी है वो बहुत ही दिलदार और बहुत ही स्ट्रांग होती है. और मुझे जब मैंने ये स्क्रिप्ट लिखी थी बहुत पहले, इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, किसी को नहीं पता है, मेरे एक्टर्स को भी नहीं पता है, ये स्क्रिप्ट मेरे पास थी बिफोर आई इवन स्टार्टेड डायरेक्टिंग, क्योंकि मेरी पहली स्क्रिप्ट थी जो मैंने अभी बनाई है. तो ऐसा नहीं है कि मैंने अभी अभी सोचा है, ये बहुत सालों से सोचता है. और मुझे एक सुपर हीरो चाहिए था जो इनोसेंट हो, अडोरेबल हो और हमारे जैसा हो, कि पावर्स तो हैं लेकिन उसको खुद को नहीं पता है कैसे यूज़ करना है. तो वो मुझे चाहिए था. और सिख कम्युनिटी के लिए इसलिए क्योंकि इस फिल्म में एक लड़के की जर्नी दिखानी थी अबाउट खंडा, जो बहुत हमारे सिख कम्युनिटी का बहुत ही इम्पोर्टेंट खंडा है, वो उसकी ताकत और टर्बन की इम्पोर्टेंस, ये एक लड़के की जर्नी के थ्रू वो जब पता करता है तब जाके ये एक रियल सिख बनता है. तो वो भी जर्नी है इस फिल्म में. ये सिर्फ सुपर हीरो की फिल्म नहीं है, ये एक लड़के की अपने आप को पहचान देने की कि वो एक सिख है, वो भी इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है. सो दैट्स व्हाई इट्स अ सिख सुपर हीरो. ओके, तो आज तक हमने ऐसा सुपर हीरो नहीं देखा जो हाइट से डरता हो. यस. सो हाउ डिड यू थिंक अबाउट दैट? जैसे कि मैंने कहा कि मुझे एक अलग सुपर हीरो फिल्म बनानी थी. मैंने बहुत सारी फिल्म देखी और मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चन होते थे कि यार जब भी स्पाइडरमैन देखता है, सुपरमैन देखता है, वो जैसे उनको पावर मिलता है उड़ने लगते थे, जंप मारने लगते थे. मैंने कहा यार एक लड़का हो जो बेचारा हमारे जैसा हो, जिसे ऊंचाई से डर लगे, अगर उसको पावर्स मिल जाएंगे तो वो क्या करेगा. सो इस वही थॉट लेके मैंने ये फिल्म बनाई है. और उसे प्ले करने के लिए ऑफकोर्स मेरे को एक इनोसेंट लड़का चाहिए था जो कि शक्ल से बहुत ही इनोसेंट हो, बट जब वो एक्शन करे तो वो सुपर हीरो. इससे अच्छा मुझे नहीं मिल सकता. इसी बात पे जोरदार सिटी. ऑलराइट, टू नेथन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम टू बॉलीवुड. थैंक यू. एंड फ्रॉम मैड मैक्स टू बॉलीवुड, व्हाट्स द डिफरेंस एंड हाउ हैज एक्सपीरियंस बीन? इट्स बीन unbelievable. It's a great experience. Everyone's been wonderful to me. They've really taken care of me. People are wonderful. It's because we look up to you. Everyone looks up to me. It's great. Anyway, it's a great experience working with Remo. He's a wonderful director. He knows his business inside and out. I can't complain. And it's great working with this man out here. He's an awesome athlete and actor. Okay. And it's a pleasure. It's an absolute pleasure here as well. So, one superpower you wish you had in real life? Fly. Yeah. Okay. Same. I'm already really strong, but you know, so flying would complete me. Same question, Jacqueline. One superpower you wish you had? It's really funny, but I'm going to go with Nathan on that. I wish I could fly too. I wish I was flying jet. The powers of flying jet. And Tiger, talking about your preparation of being a jet, being a flying jet. So, how's the journey been, and how did you prepare for this role? सबसे पहले hello everybody. Thank you so much for the warm welcome, and thank you for appreciating the trailer so much. बहुत ही लंबा सफर रहा. I think it was very. Remo sir was one of the first directors who. ever believed in me in the very beginning, even before Heeropanti. So, sabse pehle main thank you kehna chahunga aapko. Thank you, Remo sir, for giving me this chance. The preparation was very difficult. Ek alag kisam ki action dikhane ki koshish kar rahe hum is movie mein. So, a lot of harness work as well as a lot of martial art based action. At the same time, for my character. It's a very different character from what I've played in the past. He's not a typical hero and not exactly a typical superhero. But thankfully to Remo sir, he gave me a lot of time to prepare for the action sequences, to get into the skin of the character, and to learn a little about the Punjabi culture. So yeah, thank you Remo sir again for giving me this chance. Thank you very much. And we open the house to the media for their questions. Hi. Nathan, on your right. Yeah, myself, Alok. My question is to you. Have you learned Hindi while shooting in Mumbai? A little. All the bad words first, I not really can't say them on. So any particular line or word you want to say right now in front of everybody? No, I can't really say those words on set. No.
So I can say, you can repeat in Hindi. I can do that. Yes. Okay. Mera naam. Mera lao. Raka hai. Raka hai. Mera lao. Raka hai. Thank you. Remo sir, आपसे जानना चाहेंगे कि नेथन को लेने के पीछे की क्या exactly बात थी? और जब भी मेरे दिमाग में जो मेरा कैरेक्टर था, मेरे दिमाग में जो कैरेक्टर था वो ये था कि मेरा सुपर हीरो एक बहुत ही इनोसेंट सा एक यंग नॉर्मल सुपर हीरो है, वो मतलब बड़ा सुपर हीरो नहीं है. जब वो लड़ेगा किसी से तो मुझे चाहिए था कि ऐसा सुपर विलन जिसको देख के आदमी को ये लगे कि ये कैसे हरा सकता है. सो दैट्स वाई जब मैंने मैड मैक्स देखी और जब इनका कैरेक्टर देखा, मैंने बोला यार ये तो किसी भी हालत में मुझे चाहिए इस फिल्म में, क्योंकि टाइगर के साथ अगर ये खड़े रहें तो अभी भी आप देख सकते हैं जो डिफरेंस है, ये देखो. सो सो यही था, इसी वजह से मैंने इनको अप्रोच किया. एंड देन बहुत ही स्वीटली और क्विकली इन्होंने रिप्लाई किया, ही इज हियर नाउ विद अस. टाइगर, जब आपको बताया गया कि नेथन आने वाले हैं एंड सेट पे बहुत सारा धूम धड़ाका होगा, एग्जैक्टली कोई पर्टिकुलर इंसिडेंट जो आप शेयर करना चाहें वाइल्ड शूटिंग? काफ़ी सारे थे, खासकर एक्शन के मामले में अगर बात करें तो आई थिंक इट वॉज अ ट्रीट टू वर्क विद नेथन सर. यू नो, ही लुक्स वेरी पावरफुल, ही इज़ वेरी पावरफुल, बट ही इज़ ऑल्सो वेरी, इज अ थर्ड प्रोफेशनल. इन केस यू ऑलरेडी नो, ही वॉज ऑल्सो अ रेस्लर. So he has that control over his body language, and so thank you for not killing me. no, but yeah, he's very good with his. He looks very big, but he's very agile for his size. So you know, there was not a single instance where you know any of us were injured while we were fighting. So yeah. But injury तो नहीं हुई, लेकिन इनकी जो personality जब वो costume में आते हैं तो बहुत ही भयानक दिखते हैं सेट पे. तो एक इंसिडेंट बताता हूँ तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि सेट पे क्या हाल होता था. हम लोग एक्शन सीक्वेंस शूट कर रहे थे राजस्थान में, डेजर्ट में, और इनको बुलाया गया और वो आपने शॉट देखा होगा, वो रेत से बाहर निकलते हैं. तो एक्शन चालू हुआ और इन्होंने मारना शुरू किया फाइटर्स को. एक फाइटर आया मेरे पास, बोला सर कुछ कहना है आपसे. मैंने बोला क्या? बोला सर मेरे 5 बच्चे हैं, प्लीज़ ये शॉट मुझे मत देने दो. He definitely made acting a lot easier, yeah, for us, because we were actually very scared. So, and you know, there was like this one incident as well where we were shooting an action scene, and I literally had to turn around, and you know, I had to just, so first I looked here because thinking someone would be here, and then I had to look up, and Nathan had this beautiful line for me. What was it? Come here, pretty. So yeah, acting definitely became very easy for us with Nathan around. Tiger sir, on your right. Tiger, on your right. हाँ जी. First of all, Flying Jet की पूरी टीम को सत श्री अकाल. सत श्री अकाल पाजी. सत श्री अकाल आपको. So अगर सुपर हीरो की बात करें, your dad उन्होंने शिवा की थी, तभी वो भी सुपर हीरो फ्लिक थी. एंड सुपर हीरो की बात करें, so what was your सुपर हीरो ऑब्सेशन, मतलब while you're growing up, so Spider-Man ये सब को लेके आप कैसे, मतलब कैसे रहते थे, कुछ आप कलेक्ट करते थे उनके बारे में, कुछ शोज देखते थे? Tell us about your superhero obsession. I think हर बच्चे का हीरो और सुपर हीरो मेरे केस में was my father, and I think for every you know son, his or daughter, his father would be you know their superhero. तो उसे लेकर मुझे याद है, मैं शिवा का इंसाफ पिक्चर कई बार देखा सर, और उनके अलावा ऑफ कोर्स आई एम बिग फैन ऑफ स्पाइडरमैन. आई लव सुपर हीरोज हु यू नो आर वेरी ह्यूमन, अ वेरी अंडरडॉग. यू नो आई थिंक दैट वाज, दैट्स व्हाई आई सॉर्ट ऑफ रिलेटेड टू माय कैरेक्टर इन फ्लाइंग जेट, क्योंकि बहुत बहुत नॉर्मल सा बंदा था, बहुत बहुत ह्यूमन लड़का था. सुपर पावर्स को लेकर भी बहुत बहुत ही वाज वेरी अनश्योर हाउ टू यूज़ देम. हाइट से डरता है, स्पीड से डरता है, नेथन से डरता है, पर यू नो एस्पेशली इज मॉम, ही स्केयर्ड ऑफ मॉम, बट ही हैज टू लिसन टू हिज मदर. और मैं ज्यादा कुछ बोल नहीं पाऊंगा अभी, क्योंकि नहीं तो पिक्चर यू नो आई विल बी रिवीलिंग अ लॉट ऑफ फैक्ट्स. नेथन, नेथन, यो, या दिस इज सिमरन सिंह फ्रॉम बुक माय शो. वेलकम, वेलकम टू बॉलीवुड फर्स्ट. थैंक यू. ओके, माय क्वेश्चन टू यू इज, व्हाइल वर्किंग विद टाइगर श्रॉफ, इफ आई आस्क यू, हाउ वुड यू डिफाइन टाइगर श्रॉफ, टाइगर श्रॉफ एज अ मिक्सचर ऑफ जैकी चैन प्लस माइकल जैक्सन, हाउ वुड यू डिफाइन टाइगर श्रॉफ? Well, it was a pleasant surprise.
put it that way, because I've worked with a lot of actors that can't work. If you know what I'm saying, they can act, but they can't, they're not fully rounded. So it was awesome working with someone who can actually walk and talk at the same time, if you know what I mean. And, yeah, do everything. Thank you. Yeah. Hello, hi, Tiger. This is 2 year left. Hi, this is Mayur from Sedestan.com. Tiger, in the past, you know, some of your female fans were hurt when you were trolled on Twitter for not having enough facial hair. So is that one of the reasons why you've taken up this film to prove them, yes, you can have a beard as well? ऐसे कुछ नहीं बागी भी आ चुकी है इससे पहले उसमें भी थोड़ा बहुत बाल था इसमें आप जट बन रहे हो थोपड़े पे उसमें पूरी दाढ़ी है जट बन रहे हो हाँ जी पूरे जट बन रहे हो ना तो दाढ़ी हाँ हाँ ट्रांसफॉर्मेशन तो यू नो देयर इज आई एम ट्राइंग टू शो अ ग्रोथ इन माय परफॉर्मेंसेस एंड इन माय फेशियल हेयर विद एवरी फिल्म जैकलिन हियर दिस साइड Yeah, hi. You're also quite a superhero to us as well because we saw your, you know, Global Goals campaign. So congratulations on that. That means a lot to us. I have something to ask, which is a little off the topic, so to speak, at the moment. A lot of actors have been talking about how certain films, especially down south, tend to glamorize and glorify stalking of women in films. Like you stalk the girl and you finally get her. What do you have to say as a woman who's very empowered yourself and who's speaking up on these issues at the moment? I don't know. I don't think it's right, obviously, to glamorize it in any way. You know, I myself haven't really, I think, been part of anything or any film or any character like that. Yeah, I think, you know, people should not also equate what we do on screen to what is exactly right. You know, as actors, we do also get into character and we might play villains. It doesn't necessarily mean that Nathan is a bad person. You know, he's got into a character. So I think people have the sense and have the intellect to know that what we're doing on screen sometimes may not be right. And you have to keep that in mind, you know. And we as actors do have to play out and do our jobs. And, you know, it's not that we're trying to teach you anything or, you know, trying to, set an example or, you know, for that. But, yeah, I mean, you know, they need people have the intellect to realize what is right and what is wrong in that respect. Thank you. Remo sir, aapke samne hai. अमित फ्रॉम दैनिक जागरण हेमो सर नेथन से अगर जानकारी मिल सके हम लोगों को कि ये किस चक्की का आटा मतलब खाते हैं ही वांट्स टू नो व्हाट डू यू ईट टू गेट दिस फिजी एग्स मिल्क हाउ मेनी एग्स ओह वेल डिपेंड्स बट मेबी 6 एग्स अ डे यू नो जस्ट अ सप्लीमेंट टू माय नॉर्मल मील्स And some milk, oats. I like oats. You know. You're like a little birdie. Milk's the best in India. I've been all over the world, and India has the best milk, best yogurt by far. Tiger से एक सवाल हाँ Tiger आप जो हिंदी की action फिल्में हैं उसको एक नए बेंचमार्क मतलब वो आप दे रहे हैं आपको लगता है कि जो स्किल मैडमैक्स का है या फिर हॉलीवुड की एक्शन जॉनर का है वो हम लोग अचीव कर सकते हैं बहुत जल्द बिल्कुल आई थिंक यू ने बहुत मेहनत कर रहे हैं बहुत सारे एक्टर्स खासकर आज की जनरेशन यू नो देयर इज आई एम नॉट जस्ट सेइंग दिस जनरेशन एक्चुअली आई शुड टेक दैट बैक वी आर वेरी हार्ड वर्किंग इट्स जस्ट दैट फर्क ये है कि बजट्स उनके जो बजट्स है काफ़ी यू नो दे हैव दैट लिमिटेशन राइट दैट्स द ओनली डिफरेंस हालांकि अगर मुझे पूछे तो आई थिंक जो हम बॉलीवुड एक्टर्स करते हैं वो लोग शायद नहीं कर पाएंगे हम नाचते हम गाते हम फाइट भी करते हम हमें रोमांस भी करना पड़ता है बहुत सारी चीज़ें करना पड़ता है तो एंड आई थिंक आर ऑडियंसेस आर यूज्ड टू सीइंग अ सर्टेन काइंड ऑफ सिनेमा एंड We're slowly seeing a change and a growth in, you know, in that aspect. And I think if, you know, if Remo sir, like he's made a different film, if somebody else will make a different film, you know, you never know. You might see some new talent expressing the same talents that the people in Hollywood do. So, yeah. Yeah. Hi, anti-gravity. Actually, उसी को add करना चाहूँगा कि वही हर वक्त शायद जिन्होंने मेरी पहली फिल्में देखी होंगी वो
उनको इतना तो अंदाजा आ गया होगा कि मैं कोशिश कर रहे हैं, हमारी कोशिश वही है कि हम भी एट पार उनकी तरह जाएं. बट यस, देर इज़ बजट इश्यूज, जो वहाँ के बजट होते हैं यहाँ के बजट होते हैं बहुत फ़र्क होता है. लेकिन जो स्पेशल इफेक्ट की बात कर रहे हैं हम, आधा काम यहाँ होता है जो शायद किसी को नहीं पता है, वहाँ का भी आधा काम यहीं होता है और यहाँ जहाँ होता है वहीं हम भी काम कर रहे हैं. सो इट्स नॉट कि हम लोग कहीं छोटी सी दुकान में काम कर रहे हैं, वो बड़ी दुकान में काम करते हैं. जहाँ उनका काम होता है वहीं हमारा काम होता है. सिर्फ देखने का नज़रिया अलग है कि आप लोगों को आदत पड़ी है कि वो बड़ी फिल्म है, हम अभी स्टार्ट कर रहे हैं, तो ऑलवेज टीथिंग प्रॉब्लम होती है. तो शायद इसके बाद थोड़ा थोड़ा चेंज आए, कोशिश वही है कि चेंज हम भी लेके आए. तो दैट्स व्हाई टाइगर रेमो एंड टाइगर हियर टुवर्ड्स योर लेफ्ट. You know, we already have a homegrown superhero in India. Like, you know, there is a huge fan following for Krish. Yes. Will it be a little difficult on the part of you to create an acceptance for this new hero? हम सब जानते हैं हमारे हिंदुस्तान का सबसे पहला superhero Krish है. और मैं बहुत बड़ा fan हूँ. Tiger, बहुत बड़ा fan है. शक्तिमान, yes. शक्तिमान को अगर शिवा का इंसाफ film की बात करें. फिल्म की बात करें तो अगर ऐसे देखा जाए तो, बट यू सेइंग पॉपुलैरिटी वाइज, यस आई एम अ ह्यूज फैन ऑफ क्रिश. टाइगर खुद बहुत बड़े फ़ैन हैं ऋतिक के और उस मूवी के. तो हम कभी वो सोच के नहीं बैठे हैं कि हमको क्रिश बनानी है, हमको वो बनानी है, क्योंकि वो हम कर नहीं सकते. हम अपनी फिल्म बना रहे हैं. सो इट्स अ स्मॉल फिल्म, जो कोशिश है हमारी वही है. और देखे जाए तो अगर हॉलीवुड की बात करें तो देयर इज स्पाइडरमैन, देयर इज सुपरमैन, देयर इज कैप्टन अमेरिका. यू नो, यहाँ पर वी शुड बी प्राउड कि एक दिन शायद एक इंडियन अवेंजर्स पिक्चर बनेगी, क्योंकि वी हैव, यू नो, वी हैव क्रिश, वी हैव रावण, वी हैव नाउ अ फ्लाइंग जट, इफ यू विल एक्सेप्ट हिम होपफुली. सो वी हैव आवर ब्रीड एज़ वेल. बहुत अजीब लगता है कि यहाँ ऐसा हो गया है कि किसी ने सुपरमैन बना दिया तो बोला कि खबरदार अगर स्पाइडरमैन बनाया तो ऐसी बात हो गई है. मतलब सभी हैं, आई मीन सुपरमैन है, उधर स्पाइडरमैन भी है, कैप्टन अमेरिका है, मतलब अवेंजर्स है, हम क्यों नहीं कर सकते हैं. कोशिश हुई है. आपके सामने प्लीज गिव अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर द सुपर प्रोड्यूसर ऑफ फ्लाइंग जट, एकता कपूर इन द हाउस. All right, so Ekta, we were talking about superpowers since it's a superhero film. So we want to know if you were given an opportunity, which superpower you wish you had in real life? At this you can't say flying, you can't say flying. No, flying no. I would like to become an... one superpower, one is I could eat everything and not put on weight. That's well answered. Every second, I would like to make films which never get pirated. All right. So, you had a question? Hi, Remo. This is Simrata from Filmikari. Yes. Since dance is one of the many talents you're associated with, so this superhero has romance, yes, has a fun element. Yes. Will the superhero dance? Yes. Of course. I mean, meri film hai, Tiger Shroff hai, aur Jacqueline hai. तो मतलब सवाल ही नहीं उठता है कि गाना हो ना हो, डांस ना हो. ऑफ कोर्स हमारा सुपर हीरो सब कुछ करता है, वो डांस भी करता है, रोमांस भी करता है, और धीरे धीरे आपको पता चलेगा क्या क्या और करता है, क्योंकि अभी मैं बता दूंगा तो मज़ा नहीं आएगा. Also, Tiger, your previous two films, you've given two punchlines for us, Hero Panti and Bagi. What's the punchline for this film? There is no dialogue punchline per se, but there is... There is a slogan that we follow, and that is "This jut kicks butt." So, yeah. Thank you. Ekta and Remo, आप दोनों से मेरा सवाल है. आपके एकदम सीधे. जी. यहाँ पर हमेशा जब भी सिख कम्युनिटी पे कोई फिल्म बनती है तो कुछ ना कुछ विवाद होता है उनको, कोई शॉर्ट्स को लेकर, कई चीज़ों को लेकर. तो आप लोगों ने इस चीज़ का ध्यान रखा है, या तो फिर फिल्म दिखाने के चांसेस हैं, या कोई ऑब्जेक्शन अभी तक आया हुआ है? स्क्रिप्ट से लेकर फिल्म तक हर लेवल पे हमने अप्रूवल्स लिए हैं, एंड वी हैव सीन टू इट दैट नो सेंटिमेंट गेट्स हर्ट, नो डायलॉग और एनीथिंग ऑफ द फिल्म गिव्स, एंड इनफैक्ट इट्स द मोस्ट प्रो
Sikh community from ever. In fact, my mother herself, before we met, I mean, before we were introduced to Ram and Sita, I was introduced to Babaji because my mom is a big believer. So I can't do anything that is against the Sikh community because she's a ardent follower of the Guru Granth and Sahib. And all the, I think Guru Parab was our biggest celebration than Diwali in our house. So I think we have more than outside, inside a war will start if there's anything that goes wrong. Hi, Tiger. On your left. Hi. In the film, we see, you know, you have fear of heights. What other fears do you have in real life? In real life? You know, I'm motivated by fear. You know, I'm scared. I'm scared to not be able to do something. I think that's my fear. Remo जी, एक सवाल आपसे. Remo. ये जो फिल्म है, आप बहुत different तरह की फिल्म बनाते हैं. जी. ये जो फिल्म है, इसमें जो fights वगैरह दिख रही हैं, वो तो लग रहा है कि एक जिस तरह से है, वो कुछ अलग तरह की है. लेकिन चूंकि ये इंडियन जट है और हमारा कैरेक्टर ऐसा है और इन्होंने पहले भी बागी में जो हमारे इंडियन का मार्शल आर्ट है और जो वो सब चीजों को यूज किया है, वैसे आपने किसी इंडियन मार्शल आर्ट का या कुछ उसको यूज किया है अपने एक्शन वाइज? आई मीन हमारा जो सुपर हीरो वो है इंडियन, वो है सरदार, और वही काफ़ी बड़ी बात है कि इंडियन सुपर हीरो बनाया. तो एक्शन वाइज इसमें काफ़ी सारे मार्शल आर्ट हैं, लेकिन कोई इंडियन स्पेसिफिकली कोई इंडियन मार्शल आर्ट यूज़ नहीं किया है इसमें. काफ़ी ज़्यादा मार्शल आर्ट है, बट वो जैसे सुपर हीरो फाइट करते हैं वैसा है. और क्योंकि ये सुपर हीरो हैं तो ज़्यादा उड़ना होता है और हवे में ज़्यादा फाइट है. वो खुद बहुत अच्छे ये हैं जी, फाइटर है. yes. तो क्या वो कुछ सजेस्ट किया है उन्होंने कि? ऑफ कोर्स बहुत सारी चीजें हम लोग, क्योंकि एक फिल्म है और टीम वर्क बनती है, और मेरी पूरी टीम यहाँ बैठी है, लव यू द होल टीम, बट टीम वर्क के अलावा कुछ नहीं होता. हम सब बैठ के डिसाइड करते हैं, और जब कोई भी एक्शन सीक्वेंस होता है तो हम पहले टाइगर को, बिफोर वी पुट अ कैमरा, हम लोग टाइगर को बुलाते थे, नेथन को बुलाते थे, एंड उनको बताते कि ये एक्शन है, कुछ चेंजेस करने हैं किक्स, क्योंकि इनके किक्स बहुत कमाल के हैं. मैंने नहीं देखा किसी को ऐसे किक्स मारते हुए. तो वो सब जब भी होता था तो गिव एंड टेक से ही बनती है फिल्म. ऐसा नहीं है कि मैंने जो डिसाइड किया वही होता है, सबकी राय लेनी पड़ती है. और एक्शन वाइज आई थिंक ही इज द बेस्ट वी हैव. जैकलिन ने भी कुछ किए हैं? जैकलिन उड़ी है डेफिनेटली, बट वो कैसे उड़ी है वो आपको देखना पड़ेगा. टाइगर आपके सामने, यहाँ यहाँ ठीक सामने. हाय सर. हाय टाइगर, आप मानते हैं कि हमारे हिंदुस्तान में या पूरी दुनिया में एक ऐसे सुपर हीरो की जरूरत है जो हिंदुस्तान या पूरी दुनिया के टेररिज्म से या टेररिस्ट से फाइट कर सके या लड़ सके? टेररिस्ट से? जी मानता हूँ मैं, बहुत ही सही बात है. देयर शुड बी, काश मैं यू नो सच में फ्लाइंग जेट होता, मैं कुछ कर पाता. और हकीकत में मैं फट्टू नहीं हूँ तो शायद लड़ भी पाता मैं. पर दैट्स अ वेरी गुड पॉइंट. या इस फिल्म में एक बहुत इस फिल्म में आपने जैसे कहा कि टेररिस्ट, ऑफ कोर्स वो बहुत ही सही है कि ऐसा सुपर हीरो आए जो टेररिस्ट लड़े, लेकिन इस फिल्म में एक और भी मैसेज है जो आई थिंक टेररिज्म से ज़्यादा खतरनाक है, वो हम लोग इस फिल्म में बता दें, बट वो आपको फिल्म देखनी पड़ेगी, देन ओनली यू विल कम टू नो. जैकलिन, किस तरह के बॉलीवुड सुपर हीरो से प्यार करती हैं आप? बॉलीवुड सुपर हीरो, व्हाट काइंड ऑफ बॉलीवुड? I think, yeah, that answer is fairly simple because standing right next to me is, you know, Tiger Shroff, and he is like a real life superhero, so there's nothing he can't do, and yeah. Thank you. Ekta ji, हमने देखा कि आपके घर में भी एक superhero का जन्म हुआ है, तो हम ऐसा माने कि वो आने वाले दिनों में वो superhero बनने वाले? आपको एक बात बता दूं, पूरे घर में सिर्फ एक है जो हु हैज गिवन मी स्लीपलेस नाइट्स,
he has some superpowers. And as far as I'm concerned, हमारे घर का सबसे बड़ा superhero वही है. Tiger over here. Tiger, have you also choreographed some stunts in this film? I haven't choreographed anything by myself, ma'am. मैंने जो कुछ भी किया इस मूवी में एक्शन के मामले में आई थिंक इन एनीथिंग इज बिकॉज ऑफ रेमो सर एंड हिज टीम हु इज सिटिंग हियर और मेरी जो टीम है यू नो अ बंच ऑफ बॉयज हु हेल्प मी प्रैक्टिस पर खुद से मैंने कुछ नहीं किया मैम नो ओके जैकलिन आल्सो यू आर प्रमोटिंग दिशुम आल्सो एंड विद दिस फिल्म आल्सो फ्लाइंग जेट सो हाउ डू यू मैनेज यू नो प्रमोटिंग बोथ द फिल्म्स आई टुक सम टिप्स फ्रॉम टाइगर यू नो हिम बीइंग अ सुपरहीरो एंड एवरीथिंग सम सुपरहीरो टिप्स how to like you know get from one place to the other very fast but no I mean Dishoom is actually releasing within the next 10 days and Flying Jet is releasing on the 25th of August yeah it's been an amazing experience you know just working on both these projects and now it's time for you know promotion so we make it happen Nitin Ekta ji hi Remo here Deepali from TV9 Marathi जैकलिन के अलावा इस फिल्म में और भी एक एक्ट्रेस है श्रद्धा कपूर कैमियो करिए ऐसा पता चल रहा है तो उसके रोल के बारे में कुछ कहना चाहेंगे कैमियो है एक्चुअली रोल तो नहीं है वो उसको रोल नहीं बोल सकते बहुत बहुत छोटा सा एक शॉट है बहुत ही क्यूट सा है बहुत सही टाइम पे आती है तो इट्स अ नाइस लिटिल कैमियो एंड थैंक्स टू श्रद्धा टू डू कम एंड डू दैट फॉर अस एकता आपसे एक सवाल है इसका ट्रेलर देखकर ही लग रहा है कि फिल्म सुपर डुपर हिट होगी तो क्या इसकी सीक्वल का हम लोग इंतजार करें अब मारो सीटी दिस इज मोमेंट अब मैं आपको पूछती हूँ ये सवाल आपको आपको कैसा लग रहा है बिल्कुल बिल्कुल हमें इंतजार रहेगा कि इसका सीक्वल भी बने और जल्दी बने तो सीक्वल आएगा तो आपको एक और किस मिलेगा तो बनाना तो पड़ेगा ही रेमो यस सर यहाँ यस सर आप गुजरात से हैं तो पंजाबी कल्चर के लिए आपको कहाँ से सीखना पड़ा काफी कुछ थैंक गॉड किसी ने ये सवाल पूछा मैंने जब पहली फिल्म बनाई थी मेरी फिल्म मेरा करियर जब स्टार्ट किया मैंने पहली फिल्म जो बनाई थी वो थी बंगाली फिल्म मैं गुजरात से हूँ और मैं पैदा हुआ केरला में पला बड़ा गुजरात में मुंबई आया पहली फिल्म बनाई बंगाली में तो इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मुझे सारे कल्चर सारे रिलीजन एक ही लगते हैं फिल्म की कोई लैंग्वेज नहीं होती है और जब ये स्क्रिप्ट लिखी तो हमें एक ऐसा सुपर हीरो चाहिए था जो सबसे अलग हो और मुझे नहीं लगता कि सदार से अच्छा सुपर हीरो हम बना सकते हैं थैंक यू नितिन हियर स्ट्रेट पूछो क्या नितिन स्ट्रेट Nitin, really nice to see you in this movie and looking forward to your action sequences. You know, while we have talent from the West coming to India and in our movies here, we do have our actors making it big there in the West, like Priyanka Chopra and Deepika Padukone. Have you seen their work? What do you make of our actors making it big there in Hollywood? I think it's awesome. Working with these actors here, I feed off, if the better the actor I'm with, the better I become, you know. So it was really a great pleasure working with the, you know, Bollywood actors. They're top notch. In my opinion, and it made my job much easier. Also, when you walked in, we saw you checking Tiger's six packs. Yeah. Can we see your 12 packs? No. I can't compete. Only the biceps. So can we see that, maybe? Or biceps. Yeah. Oh! I'm going to show I got as big as his head. Oh! I think I'm dressed. All right, last two questions, please. Last Jacqueline, two questions. Jacqueline is Sunil Low, right from. Yes, yeah. Hi. आपने फ्लाइंग जेट की ये सुपरमैन की है आपके ये फिल्म करने के बाद या करने के साथ आपके मन में भी ऐसी फीलिंग आती कि आप भी किसी दिन सुपर वुमन वाला कोई फिल्म लीड रोल में करें Can I come kiss you? What do you think? Sometime? If that does happen, I would think that Remo D'Souza would be the best director for that. So, and I do wish that that happens.
Tiger, after doing this film, ऐसा लगता है कि आपकी जो audiences में या fans में kids की तादाद बढ़ने वाली है, ऐसा आप मानते हैं Superman करने के बाद? जी शायद सही कह रहे हो आप. हालांकि किस्मत अच्छी है मेरी सर, क्योंकि मेरी पहली पिक्चर से आई हैव बीन वेरी लकी टू हैव यू नो फॉलोइंग विद द चिल्ड्रन. एंड शायद क्योंकि यू नो द थिंग्स आई डू यू नो दे फाइंड दैट अपीलिंग एंड दे ऑलरेडी फील आई एम सम सॉर्ट ऑफ अ सुपर हीरो. और जितने भी पिक्चर्स किए मैंने काफ़ी नोबल कैरेक्टर्स प्ले किए, बहुत सिंपल नॉर्मल रोल्स. And I think the superhero role, I think it was a dream role for me. And like I, you know, keep thanking Remo sir, I'm most happy about this role thus far in my life. So thank you again, Remo sir. Hi, Remo sir. Excuse me, one second. Yeah. I'd like to say something about Tiger. I have made so many movies. I think he's being extremely modest here. But I haven't had so many teeny boppers be excited about my work. Except for when I'm working with Tiger. I've had like a list of children who want to meet Tiger. So I think he's already very popular with kids. Thank you so much. Hi Tiger, this is Ravi Kumar. Tiger, आपसे सवाल है कि मुन्ना माइकल को लेकर एक FIR दर्ज हुई है आपके भी नाम पर, क्या कहना चाहेंगे, किस तरह का है कृतिक ने आपके ऊपर? और जी सॉरी मैम, किन से बात कर रहे हो आप? जी आपसे टाइगर. हाँ, हाल ही के दिनों में आपके ऊपर एक FIR दर्ज हुई है. कृतिक ने ये आरोप लगाया कि मुन्ना माइकल की स्क्रिप्ट चुराई गई है, स्टील की गई हुई है. क्या कहेंगे कि आपको पता है इस बारे में और क्या पूरा इशू था ये? जी बिल्कुल पता है मैम. आई थिंक अभी फिलहाल हम फ्लाइंग जेट के बारे में बात कर रहे हैं, बट हकीकत ये है कि आई एम नॉट अ थीफ, आई डोंट लाई, आई एम नॉट अ चीटर, आई ऑलवेज विन फैंस को. टाइगर, वन लास्ट क्वेश्चन प्लीज, वन लास्ट क्वेश्चन. टाइगर, 29 जुलाई को इंटरनेशनल टाइगर डे है. हम चाहते हाय दिस सामने इंटरनेशनल टाइगर डे है. हम चाहते हैं कि एक टाइगर दूसरे टाइगर्स के बारे में कुछ कहे. हमारे देश में टाइगर्स की तादाद वैसे काफी कम है. सो व्हाट वुड यू से? ग्रेट क्वेश्चन. दैट्स अ फैंटास्टिक क्वेश्चन. आई थिंक यू नो फॉर इंस्टेंस It's sad that tigers are coming close to extinction. They're an endangered species, and sabse pehle to tiger hamari national animal hai, so we should really, you know, respect them and take care of them. I've adopted a tiger a long time ago, namely Tigress actually, aur wo meri pehli girlfriend hai, to so I take care of her. Yeah. Tiger, just one last question from this side. Hello. Seen a couple of Bollywood movies, but they were romance. And it wasn't my style. I'm more of action. Well, some girls were watching the Bollywood movies, and they liked them because, you know, there were a lot of romance. And I was just sitting there in the background, but I wasn't really getting into it because they were romance movies. I'm an action guy, you know. You're so good at romance. I don't mind romance, but as long as it's got the action and everything else and the boy stuff. Come here, cutie. All right. So thank you so much, ladies and gentlemen. We move towards the photo op. And there's a surprise for all of you in the end. So just a photo op. Yeah, before... Hello. Hello. एक मिनट. So before we... हम सब चले जाएं यहाँ से, उसके पहले मैं कुछ कहना चाहूँगा कि फिल्म... मैं ऑलवेज फिल्म फैमिली के लिए बनाता हूँ, लेकिन फैमिली में सबसे फेवरेट मेरे हैं वो बच्चे. तो ये वाला स्पेशली फॉर ऑल द किड्स हु आर सिटिंग देयर, दिस वन्स फॉर यू गाइस. बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर अ फ्लाइंग जट, लेडीज एंड जेंटलमैन. प्रिपेयर.